आपके पास वीवो T4R अल्ट्रा या और कोई फ़ोन है तो यहाँ पे आप कैमरा शटर साउंड को कैसे ऑफ कर सकते हैं। अभी आप देख सकते हैं कैमरा यहाँ पे ओपन है आपका। अगर आप यहाँ पे फ़ोटो क्लिक करते हैं इस टाइप से, तो आपको साउंड का ऑप्शन शो होता है। अगर आपको साउंड का ऑप्शन नहीं चाहिए तो उसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको सेटिंग का ऑप्शन दिखेगा, इस पे क्लिक कर लेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मोर सेटिंग्स के ऑप्शन पे जाना है एंड आपको यहाँ पे जनरल में ही शटर साउंड का ऑप्शन दिख जाता है। आप इसको यहाँ से ऑफ कर देंगे, तो अब जब भी आप फ़ोटो क्लिक करेंगे तो आपकी यहाँ पे फ़ोटो साइलेंटली क्लिक होगी, देख सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपका फ़ोटो क्लिक हो जाएगा, बट कभी-कभी किसी बच्चे को आप या देते हैं या किसी बड़े को देते हैं और वो आपकी फ़ोटो क्लिक करता है, आपको पता ही नहीं रहता और आप पोज़ भी चेंज ही नहीं कर पाते, वो लगातार आपकी फ़ोटो क्लिक करते रहता है। तो उस सिचुएशन में आप यहाँ पे शटर साउंड का भी ऑप्शन लगा सकते हैं। इससे क्या होगा कि आपको ईज़िली पता चल जाएगा कि आपकी फ़ोटो यहाँ पे क्लिक हो गई है, तो आप यहाँ पे नेक्स्ट पोज़ भी दे सकते हैं। तो इस सिचुएशन में आप यहाँ पे शटर साउंड का ऑप्शन शो कर लेंगे। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।